आसमान में काले बादल गरज रहे थे। हवा जोर से चल रही थी। बारिश की बूंदें जैसे आसमान से तीर बनकर गिर रही थीं। राणो चिड़िया ने एक सूखे पेड़ पर मुश्किल से तिनकों से अपना छोटा सा घोंसला बनाया था, लेकिन उस रात तूफान ने उसका सब कुछ छीन लिया। घोंसला टूट चुका था, पंख भीग चुके थे। वो एक पतली सी टहनी पर कांप रही थी। हे आसमान, क्या गरीबों के लिए कहीं शांति नहीं बची? तभी उसे सामने वाले आम के पेड़ पर कालू कौवा का सुंदर घर दिखाई दिया। आग जल रही थी, घर से खुशबू आ रही थी। वो हिम्मत करके वहां पहुंची और दरवाजे पर आवाज लगाई। भैया कालू, जरा अंदर आने दो, बहुत ठंड है। मेरा घोंसला टूट गया है। ओ राणो, तेरे जैसे भीगे हुए मेहमान से तो मेरा सारा घर गीला हो जाएगा। तू कहीं और जा। बस थोड़ी देर, फिर चली जाऊंगी। मेरे घर में सिर्फ खास मेहमान आते हैं। तिनके वाली चिड़िया के लिए जगह नहीं है। बारिश अब और ज्यादा तेज हो गई थी। बिजली चमक रही थी। राणो एक गीली झाड़ी के नीचे सिमट गई। अगर आज रात बच गई तो सुबह जरूर कुछ अच्छा करूंगी। तभी एक मीठी आवाज सुनाई दी। अरे राणो बेटा, तू यहाँ बारिश में ठंडी में कांप रही है। आ, मेरे साथ चल। मौसी, आप? चल मेरी झोपड़ी में। छोटी है पर दिल से बड़ी है। राणो उनके साथ उड़ गई। नीलू मौसी ने उसे अपने तिनकों के घर में बैठाया, गरम बीज दिए और अपने पंखों से सुखाया। आपने मेरी जान बचाई मौसी। पंखों का रंग अलग हो सकता है, पर दिल अगर साफ हो तो सब अपने होते हैं। अगली सुबह सूरज निकला। राणो नई उम्मीद से भरी हुई थी। नीलू मौसी की मदद से उसने नया घोंसला बनाया। अब वो सिर्फ खुद के लिए नहीं, दूसरों के लिए भी दया और सहारा बन गई। सीख: जब एक गरीब पर दुखों की बारिश गिरती है तो दया और सच्चे रिश्ते उसे छांव देते हैं। बहुत समय पहले एक सुंदर और हरी भरी घाटी में राणो नाम की एक प्यारी सी चिड़िया रहती थी। राणो का रंग चमकदार पीला था और उसकी आंखें हमेशा चमकती रहती थीं। वह नन्ही जरूर थी, लेकिन उसके दिल में एक बड़ा सपना था। वह एक ऐसा बाग बनाना चाहती थी जिसमें हर तरह के मीठे और रसीले फल उगे और जहां हर कोई आकर खा सके, चाहे वह छोटा हो या बड़ा, गरीब हो या अमीर। राणो बचपन से ही पेड़ पौधों से बहुत प्यार करती थी। जब वह छोटी थी तब उसकी माँ उसे कहानियां सुनाया करती थी कि कैसे एक बार एक चिड़िया ने पूरे जंगल को हरा भरा बना दिया था। राणो के मन में वही बीज बचपन में पड़ गया था, लेकिन जंगल के कुछ पक्षी उस पर हंसते थे। एक छोटी सी चिड़िया क्या बाग बनाएगी? फल उगाना आसान नहीं होता, बहुत मेहनत लगती है। तू तो बस गाना गा और उड़ जा। लेकिन राणो किसी की बातों पर ध्यान नहीं देती। उसने ठान लिया था कि वह बाग बनाएगी। एक दिन वह उड़कर दूर के पहाड़ों से आम का बीज लाई और उसे जमीन में बो दिया। उसने हर दिन उस बीज को पानी दिया, उससे बातें की, और जब वह छोटा पौधा बना तो उसे धूप से बचाया। धीरे धीरे वह पौधा बढ़ने लगा। राणो ने फिर अमरूद, सेब, केला, अनार और पपीते के बीज भी बो दिए। बाग धीरे धीरे बनता गया। हर पेड़ उसके लिए एक साथी बन गया। वह दिन भर उनकी देखभाल करती और रात को पेड़ों की शाखाओं पर बैठकर उन्हें मीठे गीत सुनाती। लेकिन सब कुछ आसान नहीं था। एक साल बहुत तेज गर्मी पड़ी। पानी की कमी हो गई। कई पेड़ सूखने लगे। राणो ने हार नहीं मानी। वह हर दिन दूर की नदी से छोटी चोंच में पानी लाकर पेड़ों की जड़ों में डालती। उसकी चोंच में बस 2-3 बूंदें ही आती, लेकिन वह दिन में सैकड़ों बार उड़ती। उसका शरीर थककर चूर हो जाता, पर उसका सपना उसे उड़ाता रहता। जब रात होती, वह थकी हुई लेकिन मुस्कुराती हुई पेड़ों से कहती, थोड़ा और सब्र करो दोस्तों, हमारा बाग जरूर खिलेगा। उसकी मेहनत रंग लाई। बरसात आई और बाग में हरियाली लौट आई। कुछ साल बाद राणो का बाग सचमुच स्वर्ग बन गया। आमों की मीठी खुशबू, सेब की लालिमा, अनार के दानों की चमक
हर चीज मोहक थी। तितलियां, मधुमक्खियां और पक्षी उस बाग में आकर झूमते। राणो ने बाग को सबके लिए खोल दिया। राणो कहती, यह बाग किसी एक का नहीं है, यह बाग हम सबका है। जो मेहनत करे, जो प्यार करे, वो इसका फल खाए। अब तक जो राणो का मजाक उड़ाते थे वे भी दंग रह गए। जग्गू कौआ शर्मिंदा होकर बोला, राणो, तूने तो कर दिखाया। हम तो तुझे रोकते रहे, लेकिन तूने कभी हार नहीं मानी। राणो ने अकेले बाग नहीं चलाया। अब वह बाकी पक्षियों को भी सिखाने लगी कैसे बीज बोना है, कैसे पानी देना है, कैसे धूप से पौधे को बचाना है। जंगल के कोने कोने में राणो की तरह और भी छोटे बाग बनने लगे। राणो अब सिर्फ बाग की मालकिन नहीं, एक शिक्षक बन गई थी। हर साल वह एक फल महोत्सव रखती, जहां हर जानवर और पक्षी बाग में आता, फल खाता और गीत गाता। उसका बाग आज भी हरा भरा है, सिर्फ इसलिए नहीं कि वहां पेड़ हैं, बल्कि इसलिए कि वहां एक चिड़िया का सपना, उसकी मेहनत और उसका प्यार बसा है। शिक्षा, कोई भी सपना छोटा नहीं होता और कोई भी छोटा सपना देखने वाला छोटा नहीं होता। सच्चे मन से मेहनत की जाए तो एक छोटी चिड़िया भी पूरा जंगल खिला सकती है। हरे भरे बाग में राणो चिड़िया अपने 3 बच्चों चिंकू, मिंकू और पिंकी के साथ रहती थी। हर दिन वह मीठे गानों से उन्हें जगाती, चोंच से दाना खिलाती और कहानियां सुनाकर सुलाती थी। राणो के लिए उसका छोटा सा घोंसला ही पूरी दुनिया था। वो हमेशा कहती, मेरे तीनों बच्चे ही मेरी जान हैं, इनकी मुस्कान ही मेरी सबसे बड़ी दौलत है। एक दिन राणो अपने बच्चों के लिए फल और दाना लेने निकली, लेकिन जैसे ही वह वापस आई, उसके पैरों तले जमीन खिसक गई। उसका घोंसला टूटा हुआ था, चारों तरफ खून के छींटे थे और एक लोमड़ी कालिया उसके एक बच्चे मिंकू को मुंह में दबाकर ले जा रहा था। राणो जोर से चीखी, नहीं, मेरा बच्चा। उसकी आंखों से आंसू बहने लगे और वो कांपते हुए जमीन पर गिर गई। राणो शोक में डूब चुकी थी। चिंकू और पिंकी उसे देख देख कर डर जाते थे। माँ अब हंसती नहीं थी, कहानियां उन्हें सुनाती थी। वो बस एक तक जंगल की ओर देखती रहती, जैसे किसी चीज का इंतजार कर रही हो। एक रात वो चुपचाप उठी, अपने पुराने घोंसले के नीचे छिपा कर रखा लोहे का चाकू निकाला, जिसे वह जंगल से लाई थी जब इंसानों का सामान गिरा था। उसने खुद से वादा किया, अब मैं सिर्फ माँ नहीं, बदले की आग हूँ। फिर उसने जंगल के सबसे चालाक उल्लू से मदद मांगी। उल्लू ने लोमड़ी का ठिकाना बताया, नारंगी के पेड़ों के पीछे की गुफा। राणो ने 2 दिनों तक उस जगह की निगरानी की, और जब एक सुबह कालिया अकेला और निश्चिंत घूम रहा था, उस दिन आसमान में एक अलग ही शांति थी। कालिया पेड़ के नीचे आराम कर रहा था। तभी चिची चिची तेज चोंचों की आवाज और हवा में उड़े पंखों के बीच राणो ने छलांग लगाई। चाकू उसके पंजे में था, आंखों में आग थी। कालिया संभल नहीं पाया। राणो ने उसके चेहरे पर हमला किया। उसके मुंह से मिंकू की पहचान का छोटा हार नीचे गिरा। राणो की चीख गूंजी, ये मेरे बच्चे का था, तूने मेरी जान ली, अब मैं तुझसे सब कुछ छीन लूंगी। भीषण लड़ाई के बाद राणो ने कालिया को घायल कर दिया। कालिया भागते हुए गिरा और पेड़ की जड़ों में फंस गया। जंगल के बाकी पक्षी भी आ गए, सबने मिलकर उसे भगा दिया। राणो अपने 3 बच्चों की तस्वीर के सामने बैठी थी। एक तरफ 2 जिंदा बच्चे, दूसरी तरफ एक छोटे से फूलों से सजे पत्थर पर मिंकू का नाम। राणो बोली, माँ हारती नहीं, लेकिन जब माँ का दिल टूटता है तो तूफान उठता है।